sound pairs or two letters making one sound. Let us learn today. We already talked about A sound, right? That was about the long vowel A. क्या होता है वहाँ पर ए आई एंड ए वाई दोनों की साउंड होती है ए. इसी तरह से हमारे पास एक और पेयर है ऑय, ओ आई एंड ओ वाई. ये भी आवाज़ सेम बनाते हैं ऑय, बट द स्पेलिंग्स आर डिफरेंट. नाउ द रूल इज फॉर द मोस्ट ऑफ द वर्ड्स, नॉट 100%, बट लाइक फॉर 90%, ए आई हमेशा वर्ड के मिडल में आएगा. जब भी आवाज़ ए की मिड में आएगी तो वो ए आई होगा, और बाय द एंड ऑफ द वर्ड इट विल बी ए वाई. और इसी तरह से ऑय, ओ आई विल कम इन द मिडल ऑफ द वर्ड, एंड ऑय की आवाज़ अगर आखिर में आ रही है तो वो ओ वाई रहेगा. लाइक रेन, मेल, स्पेन, इन सब के अंदर ए आई मिड में आ रहा है बिकॉज ए की साउंड इज इन द मिडल. एंड इफ ए की आवाज़ बाय द एंड ऑफ द वर्ड है तो इट विल बी लाइक बे, स्ट्रे, मे. Okay, and for similarly for oi sound also, like coin, join, and if it will be at the end of the word it will be like boy, toy, joy. So this makes the spelling easy for children to write.